तो यहाँ पे देख सकते हैं कितना सारा गाड़ी देख सकते हैं जा रहा है अभी। और रेलवे स्टेशन पे हमें ये कितना सारा देख सकते हैं गाड़ी है। ऑटो है देखिए, बहुत सारा गाड़ी देख सकते हैं जा रहा है। अभी सब गाड़ी यहाँ पे लाइन पे लगा हुआ था, और जैसे ट्रेन आया देखिए कितना गाड़ी देखिए, सवारी लेने के लिए सब गाड़ी जा रहा है देख सकते हैं। और हम भी अभी गोड्डा में हैं दोस्तों, और छोड़ने आता है, सवारी छोड़ने आए थे। अभी सुबह का 9 बज रहा है, और यहाँ पे देख सकते हैं ये कितना सारा गाड़ी देख सकते हैं। हम पूरा गाड़ी एकदम अभी लाइन पे लगा हुआ था, जैसे सवारी जैसे बाहर निकला देखिए कितना गाड़ी जा रहा है देख सकते हैं, सवारी लेने